ये आदमी मैगी खाने जाता है तभी उसमें सोने की चैन होती है। तभी वहां पर ये लड़की आकर कहती है, सर आप गलत टेबल पर बैठ गए हैं, ये मैगी हम लोगों ने मंगवाई है। ये आदमी कहता है, देखिए सर हमने ये मैगी झूठा कर दिया, आप दूसरा मैगी ऑर्डर कर लीजिए। लड़का कहता है, सर मेरे पास टाइम नहीं है क्योंकि मुझे एयरपोर्ट निकलना है, तो मैं यही मैगी खा लूंगा। आदमी कहता है, सर आप ज्यादा बहस मत कीजिए, ये 5,000 लीजिए और दूसरा मैगी मंगवा कर खा लीजिए। लड़का कहता है, ठीक है। फिर लड़का इनसे एक वीडियो बनवाता है कि मैं इस मैगी को पूरे 5,000 में खरीद रहा हूँ और बाद में पैसे वापस नहीं लूंगा। फिर लड़का पैसे लेकर वहां से चला जाता है। अब आगे इनके साथ जो हुआ उसे देखने से पहले एक पिता जो अपने बच्चों की खुशी के लिए अपना सारा खुशी कुर्बान कर देता है। आज देखते हैं उस पिता के लिए कौन कौन वीडियो लाइक करके चैनल सब्सक्राइब करता है और कमेंट में आई लव डेट जरूर लिख देना। असल में वो सोना नकली था और ये दोनों मिलकर अंकल के 5,000 लूट